पहले इस वीडियो को देखो फिर इसके फनी कमेंट पढ़ेंगे। लेकिन ये साला कर क्या रहा है? ऊपर जाके नीचे जाके पट जाना। हाँ ये कर लो पहले। डाल डाके दरवाजे के अंदर आके कोको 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 कोला कोको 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 कोला आगे में पीछे में तो चलिए शुरू करते हैं। मुझको पता था हमला अचानक होगा। हमला अचानक हुआ था। डोरेमोन का बैम्बू कॉप्टर यहाँ कैसे आ गया? हेलीकॉप्टर सेव कर लेता हूँ, गांव के बच्चों को डराऊंगा। हरामी हो बेटा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल।